भारत के इसी जगह पर खोली थी भोलेनाथ ने अपनी तीसरी आंख। यह जगह हिमाचल प्रदेश के मणिकर्ण में स्थित है। एक बार मां पार्वती की कानों की बाली में से एक मणि पानी में जा गिरी, जो बहते हुए पाताल लोक जा पहुंचा। भगवान शिव ने अपने गणों से मणि ढूंढने को कहा, लेकिन उन्हें मणि नहीं मिली और उन्होंने अपना तीसरा नेत्र खोल दिया। देवताओं द्वारा प्रार्थना करने पर शेषनाग ने मणि वापस कर दी, लेकिन वह इतने नाराज हुए कि उन्होंने जोर की फुंकार भरी, जिससे इस जगह पर गर्म जल की धारा फूट पड़ी। आज भी इस जगह से हमेशा गर्म पानी निकलता रहता है। इस गर्म पानी से स्नान करने से चर्म रोग, गठिया और बहुत सी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। यहाँ पर एक गुरुद्वारा भी है, जिसमें इसी गर्म पानी से लंगर बनाया जाता है।